नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में जिसका नाम है घरेलू नुस्खे 24x7। मौसम जैसे जैसे बदलता है और ठंड बढ़ जाती है, वैसे वैसे ही खांसी जैसी समस्या हर उम्र के लोगों पर नज़र आती है। खांसी होने के कई कारण होते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी और ठंड की वजह से। आज मैं आपको खांसी दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाय बताऊंगा। पहला उपाय बनाने के लिए आपको चाहिए अदरक और हनी यानी शहद। एक पैन में 1 गिलास पानी डालकर उसमें अदरक के टुकड़े डालकर उसे उबालने के लिए रख दें। उबालने के बाद उसे छान लें और उसमें 1 चम्मच हनी डालकर उसका सेवन करें। इसका सेवन करने से आपको खांसी में काफ़ी राहत महसूस होगा। आपको इसका सेवन दिन में 2 से 3 बार करना है। दूसरा उपाय काली मिर्च। काली मिर्च हमारे सर्दी और खांसी के लिए काफ़ी गुणकारी मानी जाती है। इसके लिए आपको काली मिर्च की चाय बनानी है। आपको काली मिर्च का पाउडर ले लेना है और उसे दूध के साथ मिलाकर चाय बनानी है और इसका सेवन 2 से 3 बार करना है। ऐसा करने से आपको आपके शरीर में गर्माहट महसूस होगी और खांसी से काफ़ी राहत मिलेगी। अगला उपाय है हल्दी। हल्दी में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल पदार्थ पाई जाती है। इसीलिए हल्दी खांसी ठीक करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसके लिए आपको 1 गिलास पानी में 1 चम्मच हल्दी डालनी है और थोड़ी सी अजवाइन डाल के और इसे तब तक उबाल लेना है जब तक ये पानी आधा ना हो जाए। फिर बचे हुए पानी का आपको सेवन करना है। इसका पानी का सेवन आपको दिन में कम से कम 2 बार करना है। ऐसा करने से आपको खांसी से काफ़ी राहत महसूस होगी। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो प्लीज़ आप कमेंट करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आखिरकार में, अगर दोस्तों आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों इसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो के साथ